أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا. سورہ جن چل رہی ہے. آپ کو کل کے سبق میں بتلا دیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کے اندر جنات کے ایمان لانے کا واقعہ کیوں بیان فرمایا ہے. مشرکین مکہ کو غیرت دلا رہے ہیں کہ دیکھو یہ دوسری مخلوق ہو کر قرآن پر ایمان لا رہے ہیں تو تمہیں تو بطریق اولا ایمان لانا چاہیے. اور پھر جنات کی گفتگو اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمائی ہے. اب تک ان کی پانچ باتیں اللہ تبارک و تعالی نے بتلا دی. آج کے سبق میں چھٹی بات ہے, اس کو سمجھیے. جنات یہ کہہ رہے ہیں کہ انسانوں, جس طرح تم یہ سمجھتے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی مرنے کے بعد کسی کو دوبارہ زندہ نہیں کریں گے, ہمارا بھی یہی گمان تھا کہ اللہ تبارک و تعالی مرنے کے بعد کسی کو دوبارہ زندہ نہیں کریں گے. لیکن اب ہمیں اس قرآن مجید کے ذریعے سے سمجھ میں آ گیا کہ ہمارا یہ گمان غلط تھا. اس لیے اے انسانوں, تم بھی اپنے گمان کو غلط سمجھو اور تم یہ عقیدہ رکھو کہ اللہ تبارک و تعالی دوبارہ زندہ کریں گے. اس آیت کا ایک مطلب یہ ہے. اس آیت کا ایک اور مطلب یہ ہے کہ وہ یہ کہہ رہے کہ جس طرح تمہارا یہ گمان تھا کہ اللہ تبارک و تعالی کسی کو نبی بنا کر نہیں بھیجیں گے, ہم لوگ بھی یہ سمجھ رہے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی اب موسیٰ علیہ السلام کے بعد کسی کو نبی نہیں بنائیں گے, یا عیسیٰ علیہ السلام کے بعد کسی کو نبی بنا کر نہیں بھیجیں گے. لیکن ہمارا یہ گمان غلط نکلا. اب ہمیں یقین ہو گیا ہے کہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, اللہ نے ان کو مبعوث فرمایا ہے. اس لیے تم بھی حضور کی رسالت کو مانو. یہ چھٹی بات انہوں نے انسانوں سے کہی, گویا انسانوں کو انہوں نے ایک غیرت دلائی, انسانوں کو ٹونٹ کیا. اس کے بعد ساتویں نمبر کی بات انہوں نے نقل کی ہے کہ ہمارا حال یہ تھا کہ ہم لوگ آسمانوں پر جاتے تھے, لیکن اب ہم نے دیکھا کہ جب ہم وہاں پہنچے تو آسمان کو پہرے داروں سے بھرا ہوا پایا. وہاں سب فرشتے پہرے لگائے ہوئے ہیں اور جو ہے بالکل تیار بیٹھے ہوئے کہ کب کوئی آتا ہے ہم اس کو ماریں. یعنی وہ یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ اب ہم وہاں سے کوئی بات چوری کر کے نہیں لا سکتے ہیں. اس لیے یہ جو قرآن ہے یہ کذب سے, جھوٹ سے محفوظ ہے. اب اس میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے. اس لیے تم اس قرآن مجید کو سچا سمجھو, اس میں کسی قسم کی کوئی ملاوٹ نہیں ہے. کتنی پیاری بات سمجھا رہے ہیں. آگے وہی بات آگے سمجھا رہے ہیں. وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ. ہماری حالت یہ تھی کہ ہم آسمان کی نشست گاہوں میں, یعنی بیٹھنے کی جگہوں پر ہم باتیں سننے کے لیے بیٹھتے تھے. لیکن اب حال یہ ہے کہ اگر ہم میں کا کوئی بات سنتا ہے تو فوراً میزائل داغے جاتے ہیں اور ہم کو وہی تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے. اس لیے بات پکی ہے کہ اب بات لکھ نہیں ہو سکتی. جو بات محمد صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرما رہے وہ بات سراسر سچی ہے. پھر آگے فرما رہے ہیں, نویں بات ان کی نقل کی ہے. وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا. اب ہمیں نہیں معلوم کہ زمین والوں کے ساتھ اللہ نے شر کا ارادہ کر رکھا یا اللہ نے ان کے ساتھ خیر کا ارادہ کر رکھا ہے. یعنی جنات یہ کہہ رہے ہیں, ایک بات یہ سمجھا رہے ہیں کہ بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جنات عالم الغیب ہوتے ہیں, غیب کی باتیں جانتے ہیں. جیسے ہم میں سے بہت سے مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے
कि जिन्नात गैब की बातें जानते हैं, इसलिए जो आमिल हजरात होते हैं वो गैब की, वो उनके ज़रिए से गैब जानते हैं और हमें बता देते हैं। हालांकि ये बात गलत है, इसलिए कि जिन्नात को कुछ नहीं मालूम। जब कुछ नहीं मालूम तो वो आमिल को झूठी बात बताएगा, आमिल आपको जो बता रहा है वो झूठी बात बता रहा है। इसको समझने की ज़रूरत, कहते हैं फुला आमिल ने ये तशखीस की और उसने ये कहा कि आपको जिन लगा हुआ या आप पर फुला ने जादू कर रखा है, फुला फुला इस तरह की बातें। हालांकि जिन को खुद नहीं मालूम, जब खुद नहीं मालूम तो वो कैसे बता सकता है, वो झूठ बोल रहा है। इसलिए आमिल भी झूठ बोलते हैं और इनको जो जिन्नात जो बातें बताते वो भी झूठ बोल रहे हैं, इसलिए कि उनको अब कुछ नहीं मालूम। अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज पर पहरा डाल रखा है। फिर आगे दसवीं बात वो नकल कर रहे हैं, वो अन्ना मिन्ना सालिहूना व मिन्ना दून ज़ालिक कुन्ना तराइका क़िददा। वो कह रहे हैं कि भाई हम में भी कुछ नेक लोग हैं, कुछ हम में बुरे लोग हैं, हम भी मुख्तलिफ़ रास्तों पर बटे हुए थे, लेकिन अब हमें समझ में आ गया है कि कौन सा रास्ता सही है, इसलिए अब हम लोग नेकों की फहरिस्त में आ गए। तो इंसानों से वो ये कह रहे हैं कि अब तुम भी नेकों की फहरिस्त में आ जाओ, तुम कामयाब हो जाओगे। वरना हमारी तरह हम लोग जो गलत फहमी में थे कि भाई बस एक ही तबका है जो हम अपने आप को सही समझ रहे थे, हम उसी को सही समझ रहे थे, वही एक तबका समझ रहे थे। हालाँकि नेक लोग हैं, इसलिए हमें नेक लोगों की फहरिस्त में आना चाहिए। फिर 11वें नंबर पर बात कही, وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّن نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُعْجِزَهُ هَرَبًا। अब हमें यकीन हो गया है कि हम अल्लाह को ज़मीन में आजीज नहीं कर सकते, कहीं भाग नहीं सकते। यानी हमने कुरान को नहीं माना या अल्लाह की बातों को नहीं माना, तो अब हमें यकीन हो गया कि हम अल्लाह की सज़ा से नहीं बच सकते हैं। तो जिन्नात ये कहना चाहते हैं कि हमें तो अल्लाह ने इतना ताकतवर बनाया कि हम तो शक्ल बदल कर कहीं भी गायब हो सकते हैं, कहीं छुप सकते हैं, हमारा ये हाल था, लेकिन हम नहीं बच सकते हैं, तो ऐ इंसानों तुम कैसे बच सकोगे। कितनी प्यारी बात समझा रहा है। अब फिर आगे कह रहे, वो अन्ना लम्मा समिअना अलहुदा आमन्ना भी فَمَنْ يُؤْمِنْ بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا। अब वो कह रहे हैं कि हमें यकीन हो गया है कि जब हमने कुरान सुना, हम कुरान पर ईमान ले आए, और सुनो जो अल्लाह पर ईमान लाएगा वो कमी और ज्यादती का कभी खौफ नहीं करेगा, यानी उसके दिल में कभी ये बात नहीं आएगी कि अल्लाह मुझ पर जुल्म करेगा या अल्लाह मुझ पर ज्यादती करेगा। नहीं, बस अल्लाह का यकीन हो जाएगा कि अल्लाह से बड़ा कोई मुनसिफ नहीं है। फिर आगे 13वें नंबर पर कह रहे, وَأَنَّا مِنَّ الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّ الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا। कह रहे हैं कि हम में से कुछ मुसलमान हैं, कुछ हम में से जालिम हैं, लेकिन याद रखो जो मुसलमान हो गया उसने भलाई का रास्ता तलाश कर लिया, और जो जुल्म कर रहा है उसने वो दोजख का ईंधन बनने वाला है। इसलिए आखिर में ये उनकी आखिरी बात नकल करके उन्होंने फैसला कुन बात कर दी कि ईमान ले आओ, अगर ईमान ले आओगे तो यूँ समझो कि तुमने भलाई का रास्ता इख्तियार कर लिया है। अब यहाँ से अल्लाह तबारक व ताला की बात शुरू हो रही है। क्या बात शुरू हो रही है? وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَنْ يُعْرِضْ عَنْ ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا। अल्लाह फरमा रहे, अगर ये इंसान, ये जिन्नात अगर सीधे रास्ते पर कायम रहे तो हम उनको मीठे पानी से, कसीर पानी से हम उनको सैराब करते रहेंगे। जाहिर सी बात है, अल्लाह तबारक व ताला ये समझाना चाहते हैं कि तुम पानी का खौफ कर रहे हो या तुम किसी नेमत का, सबसे बड़ी नेमत पानी है, इसलिए अल्लाह ने यहाँ पानी की नेमत का जिक्र किया। हम तुम्हें नेमतों तुम पर नेमतों की बारिश कर देंगे, लेकिन शर्त यह है कि सीधे रास्ते पर जमे रहना, हम तुम्हारा इम्तिहान लेते रहेंगे। याद रखना, जो इन नेमतों के ज़रिए से इम्तिहान में नाकाम हुआ, उसने नेमतें पाकर भी एराज किया, तो फिर क्या होगा? अल्लाह उसको सख्त आदाब में दाखिल करेंगे। तो अल्लाह ने पहली बात कही कि नेमतें दे रहा हो, लेकिन शर्त है कि तुम सीधे रास्ते पर कायम रहना, अगर इन नेमतों को पाकर गलत रास्ते पर चले गए तो सख्त आदाब में दाखिल करूँगा। दूसरी बात अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا। साफ साफ बात अल्लाह फरमा रहे हैं
कि सजदा सिर्फ अल्लाह के लिए हो सकता है या सजदे की जगह यानी मस्जिद अल्लाह के लिए, इसलिए अल्लाह के साथ किसी को मत पुकारो। कोई कहेगा इसका मतलब ये कि मस्जिद ही का ये हुक्म है कि मस्जिद में अल्लाह के सिवा किसी को नहीं पुकार सकते, मस्जिद के बाहर पुकार सकते? नहीं, मस्जिद की अहमियत की वजह से सिर्फ मस्जिद का जिक्र किया है, बल्कि मतलब तो असल ये है कि कहीं भी आप अल्लाह के सिवा किसी को सजदा नहीं कर सकते। अल्लाह ने अपनी तीसरी बात बयान फरमाई, وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا। अल्लाह फरमा रहा है कि मेरा ये जो बंदा है ना मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जब नमाज पढ़ने के लिए अल्लाह की इबादत के लिए खड़ा होता है ना, तो मुशरिकीन मक्का भीड़ लगाते हैं, मारने के लिए भीड़ लगाते हैं और तकलीफ पहुंचाने के लिए भीड़ लगाते हैं या ताज्जुब की वजह से भीड़ लगाते हैं कि ये क्या कर रहा है। तो अल्लाह तबारक व तआला हुजूर से फरमा रहे हैं कि साफ साफ उनसे कह दो कि तुम्हारी भीड़ मुझे डरा नहीं सकती है, तुम्हारा ये ताज्जुब मुझे इस काम से बाज नहीं रख सकता है, तुम कुछ भी कर डालो। इन्नमा अदउ रब्बी वला उशरिकु बिही अहदा, मैं तो अपने रब ही को पुकारूंगा, उसके साथ किसी को शरीक नहीं करूंगा। और याद रखो, मैं कैसे अल्लाह का, मैं अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं कर सकता, न मैं खुद अल्लाह का साजी हूं, अल्लाह के बराबर हूं। इसलिए हुजूर ने अपनी पोजीशन बयान फरमाई, मैं कौन हूं, मेरा मकाम क्या है। इसलिए कुछ लोग हुजूर को अल्लाह की खुदाई में शरीक मानते हैं। हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम खुद अपनी जबान मुबारक से फरमा रहे, क्या फरमा रहे, कुल इन्नी ला अम्लिकु लकुम दर्रन वला रशदा। कह दो हुजूर, हुजूर से अल्लाह फरमा रहे, कह दे मेरे हबीब, क्या मैं न तुम्हारे लिए नुकसान का मालिक हूँ, न तुम्हारे लिए नफ़े का मालिक हूँ, मैं न तुम्हें नुकसान पहुँचा सकता हूँ न नफ़ा पहुँचा सकता हूँ। फिर अंदाज़ा लगाइए, जब एक नबी किसी को नफ़ा नुकसान नहीं पहुँचा सकता है, तो जो कब्र में वली सोए हुए वो कैसे किसी को नफ़ा नुकसान पहुँचा सकते हैं, वो कैसे किसी को औलाद दे सकते हैं, वो कैसे किसी की बीमारी दूर कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते। जो कब्र में गए हैं वो खुद मोहताज हो गए हैं, इसलिए समझने की ज़रूरत है। फिर आगे फरमाया, कुल इन्नी लन युजीरनी मिन अल्लाह अहद वलन अजीद मिन दूनिही मुल्तहदा। साफ लफ्ज़ों में कह दो कि अगर मैंने गलत काम किया, हालांकि हुजूर गलत काम नहीं कर सकते, लेकिन हुजूर एक बात समझा रहे हैं, मुझे अल्लाह की तरफ से कोई नहीं बचा सकता। अगर अल्लाह का अज़ाब आया तो कोई नहीं बचा सकते, यानी मैं खुद मोहताज हूँ अल्लाह के सामने। वलन अजीद मिन दूनी मुल्तहदा, और सुनो, अल्लाह के सिवा कोई जाए पनाह भी नहीं है मेरे पास, मैं तो अल्लाह की तरफ ही दौड़ूंगा। तो फिर हुजूर आपका मकाम क्या है? तो हुजूर का मकाम बयान फरमा रहे, मेरा काम है सिर्फ अल्लाह की तरफ से बातें पहुँचाना। इसलिए सुनो, अब जो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करेगा उसके लिए जहन्नम की आग है, उसमें हमेशा में। इसलिए जो लोग हुजूर को खुदाई, खुदा की खुदाई में शरीक मानते हैं, वो अल्लाह के रसूल की भी नाफरमानी कर रहे हैं। अल्लाह की तो नाफरमानी कर ही रहे, अल्लाह के रसूल की नाफरमानी सरा कर रहे हैं कि खुद हुजूर अपनी ज़बान मुबारक से फरमा रहे हैं। इसलिए आगे फरमा रहे हैं कि सवाल होता है कि हुजूर जब पैगंबर हैं, हुजूर ने अपना पैगाम पहुँचाया, तो कैसे इसका नतीजा जाहिर होगा, तौहीद की ये दावत कामयाब कब हुई, कैसे पता चलेगा? तो अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे, एक वक्त आएगा क़यामत के दिन सबको पता चल जाएगा, मन अज़ाफ़ु नासिरन व अक़ल्लु अददा, किसके मददगार ज़्यादा थे, किसके मददगार कमज़ोर थे। इसका एक वक्त आएगा, अभी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसलिए साफ कह दो, इन अदरी अक़रीब मा तुआदून अम यजअलु लहु रब्बी अमदा। क़यामत का इल्म भी मुझे नहीं है, मुझे कुछ नहीं मालूम कि क़यामत कब आने वाली है। सिर्फ इतना है, आलिमुल ग़ैब फला युज़हिरु अला ग़ैबिही अहदा। साफ कह दिया, सारे ग़ैब अल्लाह जानता है, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। हाँ, अल्लाह तबारक व ताला अपने ग़ैब में से कुछ बातें रसूलों को बतला देता है वही के ज़रिए से, वही के ज़रिए से अल्लाह तबारक व ताला अपने पैगंबरों को कुछ बातें बतलाता है, वो बातें जो नबुव्वत से मुताल्लिक होती है। इसको समझने की ज़रूरत है। कुछ हमारे भाई मुसलमान हैं, लेकिन वो ये समझते हैं कि हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हर चीज़ का इल्म है। ये गलत है। अरे कुरान साफ लफ्ज़ों में कह रहा है, वमा अल्लमनाहु शिअर, हमने आपको शेर का इल्म नहीं दिया। देखो, हुज़ूर को शेर का इल्म नहीं है,
सच्ची बात यह है कि जो चीज़ें नबुवत से मुतालिक है वो सारी चीज़ें अल्लाह ने बतलाई है, बाकी जो चीज़ें नबुवत से मुतालिक नहीं है अल्लाह ताला ने नहीं बतलाई है, इसमें नबी की शान पर कोई हर्फ नहीं आता है, इसको समझने की ज़रूरत है। इसलिए ये समझना है कि हुजूर को सारी चीज़ों का इल्म है ये गलत है, सारी चीज़ों का इल्म अल्लाह ताला को है। हज़रत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन चीज़ों का इल्म है जिसका ताल्लुक नबुवत से है, और वो भी अल्लाह ताला बतलाते हैं, हुजूर खुद से नहीं जान लेते, अल्लाह बतलाते, अल्लाह खुद फरमा रहे हैं कि हम वही को भेजते हैं। तो कैसे भेजते हैं? तो अल्लाह फरमाते हैं फरिश्तों के पहरों में भेजते हैं। فَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا, आगे पीछे फरिश्तों का पहरा होता है और वो बात जो है अंबिया तक पहुंचाई जाती है। क्यों? ताकि अल्लाह तबारक व तआला इम्तिहान ले कि ये जो नबी हैं उन्होंने अल्लाह का पैगाम पहुंचाया या नहीं पहुंचाया। अल्लाह को तमाम चीज़ों का इल्म है। बहरहाल तो अल्लाह तबारक व ताला ने साफ कह दिया कि नबी की क्या पोजीशन है, जिन्नात की क्या पोजीशन है। इसलिए जिन्नात के बारे में हमारे जो गलत नज़रियात है हमें उसकी भी इसलाह करना चाहिए, और नबियों के बारे में जो हमारे गलत नज़रियात है उसकी भी इसलाह की ज़रूरत है। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।